हेलो गाइस, ये जो यहाँ की फ़ोटो है ये थाच के है जो कि सरठी में है। बहुत ही सुंदर जगह। यहाँ हम गए थे शाम को बड़े पापा के घर और ये बहुत ही सुंदर जगह है, हरा भरा सा। यहाँ पर कॉटेजेस भी है और बहुत ही सुंदर जगह है ये। और हम जा रहे थे बड़े पापा के घर और ये है जेरी जो इस नज़ारे को बहुत अच्छी तरह से देख रहा है। इस जगह का नाम है थाच। तो जैसे ही हम शाम को थाच में पहुंचे, बड़े पापा बना रहे थे सेब का हलवा। उन्होंने सेब पहले से काट दिए थे और कुंडी में चढ़ा दिया उन्होंने घी, और ये घी को थोड़ा सा पकने दे रहे हैं अभी। और थोड़ी ही देर बाद उनको लगा कि घी कम हो गया है, तो वो थोड़ा सा और घी ऐड कर दिया उन्होंने। और अब वो सेब डाल रहे हैं जो कि पहले से उन्होंने काट रखे थे, छोटे छोटे कर दिए थे बारीक। अब इस हलवे में उन्होंने डाल दी थी शक्कर और शाम को हमने खाना भी खाया और उसकी क्लिप मेरे पास नहीं थी। और ये है अगले दिन सुबह की क्लिप्स और हम जा रहे थे घर। Why?